मौसम सर्दी का शुरू हो रहा है और इस मौसम में ठंड लगना, सर्दी, जुकाम, खांसी, कफ और साइनस आदि की प्रॉब्लम होना आम बात है। प्रॉब्लम मतलब होना ही है। यह समस्या छोटे बड़े किसी को भी हो सकता है। कहने का मतलब ये है किसी भी उम्र के व्यक्ति को यह हो सकता है, लेकिन आयुर्वेद के पास इसका सल्यूशन है जिससे ये सभी प्रॉब्लम आएंगी ही नहीं और आप बिल्कुल स्वस्थ रहेंगे। इन सब का सल्यूशन है एक आयुर्वेदिक ड्रिंक। यह आयुर्वेदिक ड्रिंक सर्दी, खांसी, जुखाम, कफ और साइनस जैसी प्रॉब्लम्स को होने ही नहीं देता है। इस ड्रिंक का एक और भी अद्भुत फायदा है। यह पेट और कफ की बढ़ी हुई एक्स्ट्रा चर्बी को कम कर देता है। तो आइए जानते हैं इस आयुर्वेदिक ड्रिंक को कैसे तैयार करना है। लेकिन पहले एक निवेदन है कि अगर आप चैनल पर नए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया सब्सक्राइब कर लीजिए, यह बिल्कुल फ्री है। और घंटी का बटन भी दबा दीजिए ताकि ऐसी ही जानकारियों से भरपूर वीडियो आप तक पहुंचता रहे। और यदि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कीजिए। तो आइए बनाते हैं आयुर्वेदिक ड्रिंक। इसके लिए आवश्यक सामग्री नोट कीजिए। इसके लिए सबसे पहले आपको अदरक 2 इंच लंबा, फिर काली मिर्च 4, लौंग 3, तुलसी पत्र 2 और ताज़ा पानी 400 ml लेना चाहिए। बनाने की विधि: सबसे पहले हल्की आंच पर 400 ml पानी को गर्म करना शुरू करेंगे और उसमें अदरक, काली मिर्च, लौंग और तुलसी पत्र को अच्छे से कूट कर डाल देंगे और हल्की आंच पर ढककर इसे तब तक पकाएंगे जब तक कि यह 200 ml न रह जाए। फिर इसे छानकर धीरे धीरे पिएंगे। आइए जानते हैं पीने की विधि। इसे पीने के लिए बैठ जाइए और धीरे धीरे गुनगुना ही पूरा 200 ml पी जाइए। इसे रोज सुबह खाली पेट बिना ब्रश किए पीना होता है। इसकी सावधानियां क्या क्या हैं? दोस्तों, यह ड्रिंक बिल्कुल सुरक्षित है। इस ड्रिंक में गुड़ का प्रयोग बिल्कुल भी आपको नहीं करना है। ड्रिंक पीने के तुरंत बाद पानी भी नहीं लेना है। कब तक पिएं इस ड्रिंक को? आज से चालू कीजिए और पूरी ठंडी यानी कि 5 महीने मार्च तक पीजिए। तो दोस्तों, कोई प्रश्न हो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिए। वीडियो को लाइक और शेयर करना न भूलिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।